बबली दैया के चैनल में सभी फ्रेंड्स का मोस्ट वेलकम है। और फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता है, अब सर्दियाँ आ गई है। आज मैं आपको दिखाने जा रही हूँ सिले सिलाए सर्दियों के बेबी सूट कपड़े में सूट। तो मैं दिखाना स्टार्ट करती हूँ आप लोगों को। ये देखो कितना प्यारा इसका चिक्कू कलर का आपका ये सूट रहेगा। गले पे ये देखो कितना प्यारा इस पे सीक्वेंस का काम हो रखा है, बड़े बड़ा है गले पे। एल साइज का आपका ये प्लाजो सेट रहेगा। मोटा मोटा मैं आप लोगों को इसका समझा दूं। गोल बना है, गला बना है, वो आइस के नीचे सीक्वेंस का काम हो रखा है। 41 इसकी लंबाई रहेगी, 21 इसकी चेस्ट रहेगी, 18.5 इसकी कमर रहेगी और हिप रहेगी इसकी 20 इंच इसकी हिप रहेगी। पीछे का प्लेन होगा आपका। फुल इसकी बाजू रहेगी। बाजू भी बता दूं, 20 इंच की इसकी बाजू की लंबाई रहेगी। और आगे की जो ये आपकी मोरी होती है ये 5.25 इंच की रहेगी। ये आपका चिक्कू कलर का कमीज। अब इसका प्लाजो और दुपट्टा और दिखा दूं आप लोगों को। ये देखो, ये इसका बेबी सॉफ्ट कपड़े का प्लाजो आ जाएगा। अब इसकी लेंथ बताऊं आप लोगों को। प्लाजो की 38 इंच इसकी प्लाजो की लंबाई रहेगी। पोंचा इसका 7.5 का रहेगा। मेन आपको समझा दिया है। अब इसका आपको स्टोल दिखा देती हूँ। 20 इंच का इसका आपका स्टोल मिलेगा। ये देखिए, चिक्कू कलर का आपका ये स्टोल रहेगा। इस तरह ये आपका 20 इंच रहेगा। इस तरह पूरा लंबा रहेगा। अब दिखाती हूँ आपको इसका दूसरा कलर चार्ट, जो कि आपका ब्लू रहने वाला है। बहुत ही प्यारे आपके कलर चार्ट मिलेंगे। और प्राइस सुनो मेरी काकी तैयो बाणो, सिर्फ 800 रुपये। अगर आप रोहतक के आसपास मंगाते हो तो इसका देखो, उसका गोल गला था, इसका ये वाला गला मिलेगा। कपड़ा सेम रहेगा, कलर चार्ट इसका अलग हो जाएगा और डिजाइन भी अलग रहेगा। प्राइस दोनों का 800 रुपये, फ्री शिपिंग रहेगा। इसकी भी आप लोगों को लेंथ बता दूं। बयालीस इंच इसकी लेंथ रहेगी। वो आपका एल साइज था। ये भी आपका एल साइज है। वही उसके जितना ही इसका सेम माप रहेगा। इसमें मेन है आपको इसका कलर चार्ट दिखाना, डिजाइन दिखाना। इसका डिजाइन देखो ऐसे रहेगा। ये देखो, ये वाला इसका गले पे डिजाइन आएगा। अब दिखाती हूँ इसका प्लाजो। इसका प्लाजो दिखा देती हूँ आप लोगों को। प्लाजो वही इसका भी आपका 37.5 रहेगा। और पोंचे की गोलाई एक था स्किन चिक्कू कलर। पोंचा इसका 8 इंच का रहेगा। 20 इंच का वही इसका स्टोल रहेगा ब्लू कलर में। ये देखिए, ये आपका ब्लू कलर है, वो आपका स्किन कलर था। दो ही कलर आपको मैं आज दिखा रही हूँ। वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाती, फिर आप लोग देखते नहीं हो, उसको बीच बीच में काट के देखते हो। इसलिए पूरा देखो, लाइक शेयर करो, कमेंट करो। जो चैनल पर नए हैं, मान भाई का पिता ये सब पे हाथ जोड़ गए। एक रिक्वेस्ट है, 24 फरवरी का अपना टारगेट है चैनल का पूरा साल होने का। उससे पहले आप अपना प्यार सम्मान है आशीर्वाद बनाए रखो और चैनल को ज़रूर देखें। लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें। राम राम।